हेलो दोस्तों, नमस्कार। ये हमारे पास i20 आई थी, तो ये दूसरे के पास इंजेक्टर हुए थे। तो दोस्तों, इसमें है प्रॉब्लम नॉकिंग साउंड की। ये दूसरे के पास इंजेक्टर करे हुए हैं, तो ये हमारे पास गाड़ी आई है। तो दोस्तों, इसको खोलते हैं, फिर इसके बाद मशीन पे टेस्ट करेंगे और जो फ्लोमीटर में दिखाएगा वो आपको बताएंगे। दोस्तों नमस्कार, मैं नरेंद्र कुमार। मेरा यूट्यूब चैनल है डीजल फ्यूल सोल्यूशन। तो आप देख रहे हैं हमने i20 के इंजेक्टर लगाए, तो इसमें रिटर्न क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है। RVE गलत आ रहा है और बैक लीकेज भी बहुत ज़्यादा है।